दोस्तों, क्या आपको पता है सोच करते हुए अधिक जोर लगाने से आप बेहोश हो सकते हैं या फिर मर भी सकते हैं। ऐसी कंडीशन को डेफिकेशन सिंकपी कहा जाता है। दोस्तों, आप यकीन नहीं करेंगे लेकिन 1952 में एक लेखक ने द मार्स प्रोजेक्ट नामक एक पुस्तक लिखी थी, जिसमें यह लिखा गया था कि मंगल ग्रह पर मानव बस्ती का निर्माण एलोन नामक व्यक्ति द्वारा किया जाएगा। बिहार का एक व्यक्ति पायलट बनने में सफल न होने के कारण उसने खुद अपनी टाटा नैनो कार को हेलीकॉप्टर में बदल दिया, ताकि कम से कम इसे चलाकर पायलट बनने का सपना पूरा कर सके। वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को अभी सब्सक्राइब करो।